ट्राई ट्राई तो करने देना बेटा, ट्राई करने देना। मैं शूज़ के बगैर बाहर नहीं जाने दूंगा। नहीं, ट्राई करने दे। हाँ हेक्टर, हेक्टर बेटा पहन के देखोगे ना, पता चलेगा। कैसे ऐसे कैसे पता चलेगा कि सही है कि नहीं है? नहीं नहीं, पहनने दे पहले। देखिए कितना अच्छा कलर है, आपके पाँव में आते ही नहीं है कोई जूते। हेक्टर, हेक्टर क्यों बदमाशी कर रहे हैं? क्या मसला है? पिटाई करूंगा मैं। पहन के देखें। अच्छा दूसरे पाँव में ट्राई करते हैं। दूसरे पाँव में ट्राई करें, इसमें करते हैं ट्राई। कोई इतने कुछ जुल्म नहीं हो रहा आपके साथ। देखिए कितने अच्छे लग रहे, कितने अच्छे लग रहे। हाँ हाँ वही, हाँ ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके। हाँ आगे, हाँ चल के दिखाएं, खड़े हो। हेक्टर बहुत गलत बात है ये। दूसरी भी करवा दूँ, दूसरी भी करवा दूँ। देख रहा हूँ मैं सब, कोई अच्छी हरकतें नहीं आपकी। बर्फ में नहीं जा सकते इसके बगैर। ट्राई कर रहे हैं, ट्राई कर रहे हैं सिर्फ। हाँ इतना जुल्म हो रहा है मेरे साथ हैं, इतना जुल्म हो रहा है कि अच्छे अच्छे शूज ला के दिए मुझे। खड़े होके दिखाए मुझे। गेट अप हेक्टर। पिटाई करूंगा मैं, इतने भारी तो उठा भी नहीं सकता तुमको। अच्छा उठ के दिखाओ, उठ के दिखाओ। देखा आपने? दुखी हो गए, पाँव में बांध दिए। अबे घोंचू चलोगे तो पता चलेगा ना। अच्छा अभी उतार रहा हूँ, लेकिन आपको मैं पहले बता दूं, अब बगैर इसके बाहर नहीं जाएंगे, समझे आप? गेट यूज्ड टू इट। यू आर नॉट गोइंग आउट इन द स्नो विदाउट दीज। हाँ शक्लें बनाने से कुछ नहीं होगा। हाँ दे दूँ आपको, ऐसा क्या इसको खा के चबा के इसके चीथड़े कर दें, है ना, है ना? क्या प्रॉब्लम है? कोई अच्छे बच्चे नहीं हैं आप, गंदे बच्चे हैं। समझ आ रही है?